अस्सलाम वालेकुम, चैनल खाना पकाना में खुशामदीद। आज मैं आपके साथ रेसिपी शेयर कर रही हूँ होममेड बाकरखानी की। बहुत आसान सी रेसिपी है ये। इसके लिए जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो एक अंडा मैंने लिया है। बहुत सिंपल घर में मौजूद चीज़ों से आप इजीली बना सकते हैं। एक अंडा मैंने लिया है। इसको अच्छी तरह से मैं बीट करूँगी। उसके बाद मैंने इसमें ये तकरीबन मैंने इसमें 60 ग्राम जो है वो आइसिंग शुगर या शुगर पाउडर जो हम घर में भी बना लेते हैं वो ऐड कर दीजिए इसमें 60 ग्राम के करीब, और इसे अच्छी तरह से बीट कर लें। इसके बाद मैंने इसमें क्वार्टर टी स्पून नमक ऐड करना है। क्वार्टर टी स्पून नमक ऐड करूँगी और उसे भी अच्छी तरह से मिक्स करूँगी इसके साथ। ये देखें, और जब अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे तो फिर इसमें घी है मेरे पास, जो मैंने तकरीबन 2 टेबल स्पून फुल मैंने घी लिया है और उसे भी मैं इसमें डाल दूंगी। आप इसकी जगह बटर भी 50 ग्राम बटर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने इसमें 2 टेबल स्पून फुल घी ऐड किया है। जो आम घी घर में हमारे पास हम इस्तेमाल करते हैं, बनास्पति घी, वो मैंने ऐड किया और अच्छी तरह से इसको बीट कर लेंगे बहुत अच्छी तरह से। और फिर इसमें मैंने वाइट तिल लिया है, रोस्टेड, साफ़ करके रोस्ट कर लिया है उसको। और 1/4 कप दही है। 1/4 कप दही को भी इसमें ऐड करके अच्छी तरह से बीट करेंगे। और इसमें ये जो मैंने तिल लिया है, इसमें से मैं तकरीबन 2 टेबल स्पून फुल मेरे पास तिल है, जिसमें से 1.5 टेबल स्पून तिल मैं इसमें ऐड कर दूंगी और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब 1 कप आटा है। आप चाहें तो रेगुलर आटा भी, लेकिन वो फ़ाइन आटा होना चाहिए, रेगुलर आटा भी आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। और 3/4 टीस्पून बेकिंग पाउडर इसमें मैं ऐड करूँगी। अच्छी तरह से छान लेना है इसको, क्योंकि डो बनाने के लिए, बेकिंग के डो के लिए ज़रूरी है कि आटा को उसी वक्त आप छानें जब आपने इस्तेमाल करना हो दोबारा से। बल्कि आप अगर इसे 2 मरतबा छान लें तो और अच्छा रिज़ल्ट मिलता है। बिल्कुल जो क्रिस्प हैं वो इसके बहुत अच्छे बनते हैं। और ये मैंने तिल भी इसमें ऐड कर दिया। ये देखें, अब इसका मैं डो तैयार कर लूँगी। अच्छा, डो बनाने के लिए बात एक चीज़ ये है यहाँ पर कि अगर आपके को लगे कि डो सॉफ्ट है और इसमें थोड़ा सा आटा और जाएगा तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। 1 टेबल स्पून इसमें और आटा ऐड कर सकती हैं, कोई ऐसा इशू नहीं है। लेकिन मेरे पास जो मैंने इसमें रेशो लिया है उसके मुताबिक मेरा डो बहुत सही है। इस हिसाब से देखें, इतना ही सॉफ्ट होना चाहिए क्योंकि इसमें शुगर भी है। तो इसको बस रेस्ट के लिए रखेंगे। 30 मिनट्स के लिए मैंने इसको रेस्ट पे रखा था। और ये देखें कितना ज़बरदस्त सा डो तैयार हुआ है हमारा। अब इस डो के मैंने पहले 2 हिस्से करने हैं और फिर हर एक हिस्से से मैंने 4 इसके को कट करना है, यानी कि 4 पार्ट्स में, और इसके 4 पेड़े छोटे छोटे से बनाने हैं। और ये 4 पेड़े जो हैं वो 4 रोटियां बनेंगी इसकी, पतली सी। ये देखें, इस तरह से 4 पेड़े इसके बना लेंगे। यानी जितना हमने डो बनाया था उसमें तकरीबन 8 छोटी रोटियां बनेंगी, लेकिन 4 और 4 बनेंगी क्योंकि 4 लेयर्स हमें बनानी हैं। तो ये बस छोटी छोटी रोटियां पतली सी बेलते जाएंगे और इसको रखते जाएंगे। और फिर इसके बाद इसकी लेयर्स बनाने के लिए हर एक रोटी पर हमने 2 चीज़ें हैं। आप 2 तरह से कर सकते हैं, या तो डायरेक्ट घी अप्लाई करें और उसके ऊपर जो है वो डस्ट कर लें, डस्टिंग करें आटे की, या फिर आप आटा और घी से जो है वो एक पेस्ट जैसा कि हम बनाते हैं वो अप्लाई कर लें। मैं डायरेक्ट ही कर रही हूँ यहाँ पर कि मैंने घी अप्लाई किया और ये देखें, और उसके ऊपर डस्टिंग कर ली आटे की, थोड़ा सा आटा स्प्रिंकल किया है। और फिर इसके बाद दूसरी पर, फिर तीसरी पर, इस तरह से मैंने 4 रोटियां अरेंज कर लेनी है। और फिर इसकी एक बड़ी सी रोटी बना लूँगी मैं। ये देखें, अब इसकी एक, पहले तो हाथ से ही हम बनाएंगे। ये देखें, इस तरह से हम इसका साइज़ थोड़ा सा बढ़ाते जाएंगे और इसी तरह से फिर जब हमें और ज़रूरत होगी तो हमने बेलन से भी इसका साइज़ बनाना है। जब एक बड़ी सी रोटी पतली सी हम बेल चुकेंगे तो हम इस पर दोबारा से घी अप्लाई कर लेंगे, यानी कि मैंने इसमें घी अप्लाई करना है जैसे मैंने पहले किया था। घी अप्लाई करने के साथ ही इस पर आटा
इसको डस्टिंग कर देंगे और उसके बाद इसे फ़ोल्ड करेंगे दोनों साइडों से। ये देखें, अब इसके ऊपर भी घी अप्लाई करेंगे और आटा हमने इसको स्प्रिंकल कर देना है आटे को। और अब इसके हम रोल बनाएंगे। ये देखें, इसको रोल कर लेंगे इस तरह से। और इस रोल से हमने 4 पेड़े निकालने हैं, क्योंकि 4 पेड़े हमने इसमें पहले से स्टार्ट किया था। दोबारा भी अब इसके दोबारा से वही 4 पेड़े निकलेंगे। और ये देखें, इसको हाथ पर हमने फ्लैट करना है, हथेली पर रखेंगे, फ्लैट करेंगे। अच्छा, ये देखें कि एक आपके पास बेकिंग ट्रे हो, आप इस बेकिंग ट्रे पर इसको फ्लैट करते जाएं और रखते जाएं। उसको ग्रीस कर लें पहले थोड़ा सा, और ग्रीस करने के बाद इस पर आप ये रख दें। आप चाहें तो बटर पेपर लगा करके भी रख दें इसको। तो बस इसको इस तरह से रख देना है हमने। और इसके लिए जो हमने बेकिंग के लिए एक पतीली में हमने पहले से उसको मीडियम फ्लेम पर रख दिया है प्री हीट होने के लिए। तकरीबन 5-6 मिनट पहले आप उसे प्री हीट होने के लिए रख दें मीडियम फ्लेम पर। अब ये देखें कि इसको हमने ये, और एक अंडे की जर्दी थी मेरे पास जो मैंने ली थी, और उसमें मैंने पिंच जो है वो पिंच से भी कम फूड कलर ऐड किया है, ताकि उसका कलर थोड़ा सा अच्छा सा आ जाए। और भी क्योंकि जो भी बेकिंग की चीज़ें होती हैं उसके लिए ज़रूरी है कि हम उसके ऊपर अगर ऊपर से कलर लाना है तो हमने इसको अप्लाई करना ज़रूरी होता है। और फिर इस पर स्प्रिंकल करना है हमें तिल भी, यानी जो वाइट तिल है उसको डालते जाएंगे, क्योंकि बाकर खाने के लिए ये तो बहुत ज़रूरी इंग्रेडिएंट है और बहुत ज़रूरी ये स्टेप है। तो बस इसको इस तरह से डाल दिया। अब ये देखें, ये प्री हीट किया हुआ है मैंने। इसमें नमक है 1 पैकेट और एक जाली मैंने इसमें रख दी है। आप चाहें तो कोई बर्तन भी रख सकते हैं, उसके ऊपर आप ट्रे को रख दें। पतीली इतनी होनी चाहिए साइज़ में कि आपके ट्रे के चारों तरफ से स्पेस बने, तभी बेकिंग अच्छी होगी। अगर आपने ट्रे का साइज़ ज़्यादा ले लिया बर्तन के साइज़ से तो बेकिंग सही नहीं होगी। तो इसलिए इसको बस इस तरह से इसी साइज़ के का ख्याल रखना है और इसे कवर कर देंगे। ऊपर से कपड़े से भी मैंने इसको कवर कर दिया था। और मैंने तकरीबन इसे 45 मिनट के बाद, एक मरतबा मैंने 30 मिनट के बाद इसे देखा था, लेकिन 45 मिनट के बाद ये तैयार है हमारी बाकर खानी। फिर मैंने दूसरी 4 बाकर खानी को भी इसी तरह से तैयार कर लिया और ये हमारी पूरी बाकर खानियाँ तैयार हैं। अब आप चाहें तो इसे स्टोर कर लें, बनाकर किसी वक्त भी टाइम हो बनाएं। और क्योंकि ये बेक्ड हैं, बहुत हेल्दी पॉइंट ऑफ व्यू से भी, हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़बरदस्त हैं। आप इसे, शुगर बहुत कम है इसमें, घी का इस्तेमाल बहुत कम है इसमें, फ्राइड नहीं है। तो बस आप इसे चाहें तो स्टोर कर लें, एयर टाइट में स्टोर कर लें, बच्चों को लंच में दें, घर में चाय के साथ आप इसे यूज़ करें। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। और ये तो भूलने की बात ही नहीं है कि चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।